हेलो स्टूडेंट्स, क्लास 11 बायोलॉजी एनिमल किंगडम से एक छोटा सा टॉपिक है सब फाइलम वर्टिब्रेट्स। बेटा सब फाइलम वर्टिब्रेट्स को हमने टू टाइप्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट इज एग्नाथा एंड सेकंड इज नेथोस्टोमेटा। एग्नाथा में ऐसे वर्टिब्रेट्स आते हैं जिनके पास जॉज नहीं होते एंड नेथोस्टोमेटा में ऐसे वर्टिब्रेट्स आते हैं जिनके पास जॉज होते हैं। नाउ एग्नाथा में क्लास डिवाइडेड है फर्दर साइक्लोस्टोमेटा एंड नाथास्टोमेटा में सुपर क्लास डिवाइडेड है जैसे कि पाइसिस एंड टेट्रापोडास। नाउ बच्चे पाइसिस के पास फिन्स होती हैं एंड टेट्रापोडास के पास लिम्स होती हैं। नाउ पाइसिस टू क्लास में फर्दर डिवाइडेड है। फर्स्ट इज योर कॉन्ड्रोकाइथिस एंड सेकंड इज योर ऑस्टियोकाइथिस। क्लियर। नाउ टेट्रापोडास फोर क्लास में फर्दर डिवाइडेड है अगेन एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स एंड मैमल्स। बच्चों इफ यू वांट टू स्टडी इन डिटेल प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट बिलो।